सत साहेब नमस्कार दोस्तों। अगर आपको पुरानी खांसी है जो किसी भी तरीके से ठीक नहीं हो पा रही है तो इसके लिए एक्यूप्रेशर पॉइंट है स्प्लीन का 5 नंबर पॉइंट। मिडल फिंगर में अपर जॉइंट पर ये पॉइंट होता है बिल्कुल सेंटर में SP5। इसको हमें करना है सिडेट। तो 10 से 12 घंटे के लिए आप इस पॉइंट को दोनों ही हाथों में यूज करेंगे। मैग्नेट को इस तरीके से लगाएंगे, येलो पार्ट मैग्नेट का विजिबल रहेगा। 10 से 12 घंटे लगाइए और फीडबैक अवश्य दीजिएगा। सत साहिब।